अक्सर लोग स्पीति वैली में 7 से 8 दिन के लिए जाते हैं, मगर आप चाहते हो कि अच्छे से जगह को महसूस करना है तब 15 दिन भी कम है यहाँ के पहाड़ों के लिए। आपको पता है इंडिया की सबसे क्लीनेस्ट एयर चितकुल में ही इसी जगह पे मिलती है। हिमाचल में मोस्टली लोग मनाली साइड ही जाते हैं, इसी वजह से ये रास्ते अभी भी बिल्कुल अनजान हैं। शायद ही कोई टूरिस्ट आपको यहाँ पे दिखेंगे और इसी वजह से यहाँ आके आपको बहुत ही स्पेशल फील होगा। अभी यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि